विंटर मैनेजमेंट डे 6 है। तो बेसिकली हमने यहाँ पे ब्रूडिंग से चिक्स को बाहर निकाल दिया और थोड़ा सा जगह बढ़ा दी है, आप देख सकते हैं बेसिकली। और अभी जो साइड के पर्दे हमने चारों तरफ से उठा दिए हैं, क्योंकि थोड़ी सी उमस हो रही थी, जो भी इनके ख़राब गैस है वो बाहर की तरफ निकल पाए और इनको फ्रेश हवा मिल सके, इसलिए आपको पर्दे हटाने भी बहुत ज़रूरी है। और बात करते हैं हमने यहाँ पे, आप देख सकते हैं चारों तरफ के पर्दे हटा दिए हैं। और बेसिकली अभी ज़्यादा मेन पर्दे होते हैं बाहर से जो हमने पर्दे लगाए हैं उनको नहीं खोलना है। अभी आप हमारे फार्म का टेम्परेचर देख सकते हैं 30 के आसपास है। अगर आप जो मेन पर्दे लगाए हैं बाहर की तरफ, अगर उसको ओपन करते हैं तो जब ठंडी हवा आएगी सर्दी में, इनको सर्दी हो सकती है, इसलिए बाहर